नमस्कार दोस्तों, आज का जो रिव्यू होने वाला है वो है वेनेडिल्स का फार्मूला। आज मैं बता रहा हूँ वेनेडिल सिरप के बारे में कि किसे यूज़ करनी है। अगर आपको भी जुकाम हो गया है, खांसी हो गया है, थोड़ा बहुत जैसे सूखी खांसी होती है, ड्राई खांसी होती है, थोड़ा बहुत कफ आता है, तो उसमें इसका यूज़ किया जाता है। देखिए, खांसी, सर्दी और गले में खराश जो हो जाते हैं ना, उसमें इसका यूज़ किया जाता है। अगर आपको भी बुखार आने के बाद खांसी हो गई है या जुकाम होने के बाद गले में खराशें हो गई हैं, तो आप इसका यूज़ कर सकते हैं। ये यूज़ कैसे करना है? 1-1 चम्मच 3 बार पीना है दिन में।